सो गाइस जैगुआर जो है हमारी पूरी रेडी हो चुकी है। अब आप इसकी शाइनिंग देख लो। ये सिर्फ नॉर्मल इसको वॉश किया गया है अभी, और इंटीरियर आपको एक बार हम दिखा देते हैं। देख लो बिफ़ोर आफ्टर इफेक्ट इसका देख लो पूरा, जो इंटीरियर इसका क्लीन किया गया है। ठीक है, चाहे वो सीट्स हों, चाहे वो आपके डोर पैनल हो। ठीक है, और ये हमारे भैया हैं जो कि डिलीवरी देने जा रहे हैं कस्टमर को। और एक बार इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल देख लो, और एक बार हम आपको इसका फ्रंट लुक भी दिखा देते हैं जैगुआर का। देख लो कंप्लीट रेडी होने के बाद गाड़ी कैसी दिख रही है। फाइनली जो ब्रेज़ा पेंट हुई थी ना, पेंट होने के बाद उसमें कुछ हमें ना मैकेनिकल फॉल्ट्स लगे। लाइक फॉर एग्जांपल इसके जो शॉकर्स थे ना, वो अच्छे से काम नहीं कर रहे थे। इसका जो इंजन था वो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, तो पता चला कि जो इसकी माउंटिंग है शायद वो टूटी हुई है। तो अभी जो भाई लोग हैं इसको ओपन कर रहे हैं। शॉकर तो एक तरह का लीक निकला है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए, ये वाला जो शॉकर है ये लीक निकला है, देख रहे हैं आप, इस तरफ वाला। और जो ब्रेक पैड्स हैं वो पूरे ख़त्म हैं इसके, देखिए बिल्कुल ज़रा सा ना के बराबर का गैप बचा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हमने कस्टमर को कन्वे कर दी है, और अब कस्टमर के अप्रूवल का वेट कर रहे हैं। तो जितना जो कस्टमर है वो हमें बताएंगे उतना उतना इसमें काम किया जाएगा। और जो ऑयल था वो इसमें आधा निकला है। जो इंजन ऑयल होता है ना, इसमें डलता है ऑलमोस्ट 3.2 लीटर्स, तो इसमें निकला है ऑलमोस्ट 1500 ml, मतलब 1.5 लीटर के आसपास। तो ये कुछ फॉल्ट्स हैं इस गाड़ी में, और कस्टमर बता रहे हैं कि इस गाड़ी की भी सर्विस हुई है लगभग 1 महीने पहले, और इसमें पूरा सस्पेंशन का काम हुआ है। और जब हमारे टेक्नीशियन ने इसका सस्पेंशन ओपन किया तो वो बता रहे हैं कि सस्पेंशन ओपन करने में उनकी हालत ख़राब हो गई। मतलब ऐसा लग रहा है कि जिनके नट बोल्ट्स हैं वो कभी ओपन ही नहीं हुए हैं। तो देखिए अभी जो गाड़ी है इसको जैक पे चढ़ा करके सारे काम किए जा रहे हैं, और देखा भी जाएगा इसमें कि और कोई फॉल्ट तो नहीं है। और इसका जो एयर फिल्टर है उसकी हालत बहुत ख़राब है, वो ऊपर ही पड़ा हुआ है। हम आपको दिखाएंगे जब गाड़ी नीचे आ जाएगी। तो फिर से वही वाली चीज़ सामने उजागर होती है कि ऑथराइज सर्विस सेंटर से काम कराने वाली बात नहीं है। बात यह है कि एक्चुअल में वहाँ पे क्या काम हो रहा है। वो आपका बिल तो बना देते हैं पर एक्चुअल में काम कुछ नहीं करते हैं। तो देख लीजिए, ये भी ऑथराइज सर्विस सेंटर वाली गाड़ी है, क्या ही बोल सकते हैं आप। और ये जो होंडा सिटी है, इसका जो गियर बॉक्स है वो लग चुका है, और ये होंडा सिटी भी आपने देखी होगी। तो बस अब इसको रेडी करके भेजना है। इसके गियर बॉक्स में थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, जो क्लच प्लेट होता है ना उसमें प्रॉब्लम आ गई थी। तो ये गाड़ी भी रेडी है, बस इसका जो ये एक्सटीरियर वाली फिटिंग से बैटरी वगैरह ये लगनी है, और ये व्हील लग जाएंगे, बस गाड़ी रेडी टू गो हो जाएगी। और उधर पीछे एक मर्सिडीज़ लग गई है डिटेलिंग वाली उसमें एरिया में। तो वो जो मर्सिडीज़ है वो शायद कल क्लीन होगी, आज उसमें अंदर वैक्यूम मार दिया गया है। तो हम आपको दिखाएंगे। और वो देखिए एक ऑडी A6 आ रही है अंदर। इस A6 का भी हम वीडियो बना चुके हैं, बाकी हम आपको डिटेल वीडियोस का दिखा देते हैं अभी A6 का क्लियरली। ये जो A6 है ये आ रही है, तो इसकी एक तरफ की लाइट भी नहीं जल रही है। और हमने आपको इसका दरवाज़ा भी दिखाया था, इसका जो दरवाज़ा है वो फटा हुआ है, ये देखो साइड में। तो इसमें बहुत सारे काम होने हैं। और ये देखो भैया लोग बैठे हुए हैं अंदर। ये है ऑडी, और इसका ये जो फ्लैप है इसमें एक मोटर लगी होती है जो कि इलेक्ट्रॉनिकली ऑपरेट होती है। तो इसकी जो मोटर है ये चेंज होनी है। और ये हमारे भैया हैं, देखो ऑडी A6 चलाते हुए बिल्कुल अंदर खड़ी कर रहे हैं।